तोता रहने के लिए एक अमरूद का पेड़ लगाता है और उसमें डेली पानी भी देता है। कुछ दिन बाद पेड़ बड़ा हो जाता है और अमरूद होने लगते हैं। तोता अमरूद खाता और उसमें अपना घोंसला भी लगाती है। एक दिन उसी पटरी ट्रेन आ जाती है। तोता रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ट्रेन पेड़ से टकरा जाता है और घोंसला टूट जाता है। तोता रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।